एक खाली खेत के हृदय में एक अकेली लड़की खड़ी है। उसका छोटा सा शरीर विशाल, बादल से भरे आकाश के विपरीत है। अनकहे शब्दों और भारी आसमान का भार उस पर पड़ता है क्योंकि वह चुप रहती है। उसका सिर शांत समर्पण में झुका हुआ है। उन्होंने उसे बेकार कहा, तूफान का सामना करने के लिए बहुत नरम। अतीत से संदेह और चिल्लाने का तूफान उस पर हमला करता है, लेकिन वह अडिग खड़ी है, अछूती। उसने पलटकर जवाब नहीं दिया। कुछ साबित नहीं हुआ, वह बस चलती रही। हवा उठती है, उसके आसपास के उथल पुथल का एक भौतिक प्रदर्शन। फिर भी उसकी निगाहें अडिग रहती हैं। एक उजाड़ खेत में एक लड़की कीचड़ से होकर गुजरती है। हर कदम मिट्टी के पैरों के नीचे दबने से चिन्हित होता है। जैसे ही बारिश शुरू होती है, उसकी आंखें एक कोमल आंतरिक आग से प्रज्वलित होती हैं, क्योंकि जब वे हंस रहे थे, उसके अंदर कुछ जलने लगा। न गुस्सा, न शोर, बस आग।